આગળના સમાચાર પર નજર કરીએ તો અષાઢી અમાસ નિમિત્તે વડોદરાના તીર્થક્ષેત્ર કરનાળીમાં શ્રી કુબેર ભંડારીના દર્શનાર્થે મોટી સંખ્યામાં ભક્તો ઉમટી પડ્યા હતા વડોદરા જિલ્લામાં નર્મદા કિનારે સ્થિત તીર્થ ક્ષેત્ર કરનાળી શ્રી કુબેર ભંડારી મહાદેવજીના મંદિરનું છે છે રવિપુષ્ય નક્ષત્ર અને અમાસ નિમિત્તે શ્રદ્ધાળુઓનો મહાસાગર કરનાળી તીર્થમાં છે શ્રદ્ધાળુઓ અવિરતપણે પધારી કતારમાં શિસ્તબદ્ધ ઊભા રહી દાદાના દર્શન કરી ધન્યતા અનુભવી રહ્યા છે जय कुबेर जय महाकाली माँ आज अमावस्या का दिन है रविवार का दिन पुष्य नक्षत्र है तो विशेष महत्व रखता है आज का अमावस्या जितने भी कुबेर भंडारी में पधारने वाले जितने भी श्रद्धालु हैं सभी लोग शांति पूर्वक दर्शन कर रहे हैं पूरे मध्य प्रदेश पूरे बहुत दूर दूर से महाराष्ट्र से बहुत दूर दूर से आए हुए श्रद्धालुगण बारिश का मौसम है शांति से दर्शन कर रहे हैं और सभी लोग नर्मदा जी में स्नान भी कर रहे हैं और नर्मदा जी का साफ सफाई का विशेष ध्यान भी दे रहे हैं और मंदिर की तरफ से भी हम सब लोगों को कहते रहते हैं कि साफ़ सफाई का विशेष ध्यान दें सभी भक्तों के लिए प्रसाद का भी व्यवस्था किया गया है और अब आज से समझ लीजिए श्रावण मास प्रारंभ हो रहा है कल सोमवार का पहला दिन है सभी भक्तजन जो यहाँ पर आ सकते हैं वो आए दर्शन करें कुबेर दादा का अभिषेक करें जो नहीं आ सकते हैं तो घर से ही यहाँ का जो ऑनलाइन व्यवस्था है उसके तहत दर्शन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर भी जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर भी जुड़ के अच्छी तरीके से दर्शन कर सकते हैं आज का यह अमावस्या हरियाली अमावस्या के रूप में भी मनाया जाता है तो आप सभी भक्तों से निवेदन करते हैं श्रावण मास चालू है बरसात का सीजन है अपने अपने माता के नाम से या कुबेर दादा के नाम से अपने एक घर से अगर एक वृक्ष भी लगेगा तो पूरे देश का जो वातावरण है वो बहुत अच्छा हो जाएगा आप सबसे निवेदन करते हैं सभी लोग वृक्ष जरूर लगाएं और पर्यावरण को स्वच्छ रखने में साथ दें जय कुबेर जय महाकाली माँ वड़ोदरा शहर में दबोई तालुका में कुबेर दादा नु मंदिर जो नर्मदा किनार आएलू है ત્યાં સવારે પૂજા દર અમાસના દિવસે અહીંયા બધા ભાવિક ભક્તો આવે છે દૂર દૂરથી બધા આવે છે એમની મનોકામના પૂરી કરવામાં અહીંયા આવીને એવું કહેવામાં આવે છે કે બીલીપત્ર ફૂલ બધું ચડાવવાથી અને પાંચ અમાસ ભરવાથી મનવાંચિત ફળ મળે છે અને અહીંયા